तो हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मसूद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल भारत मेडिकल। तो दोस्तों आज हम इस दवा के बारे में जानने वाले हैं जिसका नाम है एस्कोरिल डी प्लस। एस्कोरिल डी प्लस एक ड्राई कफ का सिरप है जो खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। दोस्तों आपको अगर ड्राई कफ है तो आप इस सिरप को लें, 10-10 ml 3 बार लें। और ये सिरप शुगर फ्री भी होता है। और इसमें इंग्रेडिएंट क्या क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे डेक्स्ट्रोमेथार्फन होता है, फिनाइलफेरिन होता है, क्लोरोफेनामिन होता है जो 10, 5 और 2 mg के रूप में होता है। और ये एक ड्राई कफ है, ड्राई कफ सिरप है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एस्कोरिल डी प्लस। तो एस्कोरिल डी प्लस एक बहुत ही बेहतरीन ड्राई कफ के लिए सिरप है। अगर आपको खांसी होता है तो आप इसको ज़रूर यूज करें। एक बार आप यूज करके देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। 10-10 ml 3 बार आपको यूज करना है। तो ये ग्लेनमार्क कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे 154 यानी 150 रुपीज़ का मिल जाएगा।